दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप अमरूद तो खाते ही होंगे और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी होते हैं, लेकिन आज हम आपको एक अलग तरीका बताएंगे अमरूद खाने का। अमरूद भी खाएंगे, साथ में हम अपनी बीमारियों को भी ठीक कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम जो कच्चे अमरूद हैं वो ले लिए हैं। कच्चे अमरूद को हम आपको भून कर बताएंगे और आपको बताएंगे इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इसमें आग हमने जला लिया है। हम अमरूद के जो फल हैं हमने पके हुए नहीं लिए, हमने कच्चे फल लिए हैं। इनको हम भूनकर खाएंगे। तो दोस्तों, किसी भी भाई बहन को अगर पुरानी खांसी रहती हो, पुराना जुखाम हो, गले में खरांश रहता हो, गले में यानी टॉन्सिल वगैरह हो, खाना नहीं पचता हो, पाचन क्रिया कमज़ोर रहती हो, पेट में एसिडिटी गैस अफारा बनता हो, या फिर हाइपर एसिडिटी हो, या फिर कब्ज की समस्या जिनको रहती है, वो इस प्रयोग को ज़रूर करें और कच्चे अमरूद को आग पर भूनकर ज़रूर खाएं। उनको बहुत ही जल्द, पहले एक दिन खाने से ही उनको बहुत ज़्यादा रिलीफ उनमें मिलेगा। तो आइए हम भी आपको बताते हैं किस प्रकार से आपको अमरूद को भूनना है और खाना है। तो हमने आग जला ली है, आग हमारी लगभग तैयार हो चुकी है। अब इस आग को आग में नहीं डालनी, जो हमारी आग काफ़ी, जो हमारी गोबर के जो कंडे होते हैं उनकी आग हमने तैयार कर लिया। आप इसको गैस पर भी भून सकते हैं। तो जो हमने अमरूद लिए थे, 2 अमरूद हमने इसमें लिए हैं, इसको आग के अंदर डाल देते हैं। जैसे शकरकंदी या आलू को हम आग के ऊपर भूनते हैं, उसी प्रकार हम इन अमरूदों को भी इसमें भून लेते हैं। इस प्रकार से देखिए, चारों तरफ इसको हमने आग से ढक दिया है। राजस्थान में जो दाल बाटी चूरमा बनाते हैं वही प्रक्रिया हमने इसे अमरूद को भूनने में लेनी है। जिनको भी पुरानी से पुरानी खांसी, नज़ला, जुखाम, गले में खरांश, पेट में कब्ज, गैस, एसिडिटी बनती है, वो इसका प्रयोग ज़रूर करें एक बार हमारे कहने से। बहुत ही अच्छा रिलीफ उनको मिलेगा। पेट में कब्ज नहीं रहेगी, पाचन क्रिया अच्छी रहेगी और जो खाने से हमें, जो भोजन से जो रस तत्व मिलते हैं वो प्रॉपर मिल पाएंगे। बहुत ही अच्छा हमने इसमें पहले भी प्रयोग किया है और आज आपको दोबारा से इसमें बता रहे हैं। ये देखिए, अमरूद हमारा हल्का हल्का भुनकर तैयार होने जा रहा है। चारों तरफ इसको आग से ढक देते हैं ताकि जो अमरूद है वो अच्छे से भून जाए। ज़्यादा समय नहीं लगता, 4 से 5 मिनट के अंदर ही ये भुनकर तैयार हो जाता है। अभी देखिए, करीब 5 से 6 मिनट के बाद जो हमारे अमरूद आग के अंदर डाले थे वो बिल्कुल पककर तैयार हो चुके हैं। जो इनकी परत हरी थी वो काली पड़ गई है। अब हम इनको आग से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए, बिल्कुल नरम भी हो चुका है और बाहर की जो चमड़ी थी अमरूद की वो जल चुकी है, काली हो चुकी है और इसके अंदर से अच्छी स्मेल भी आ रही है, खुशबू भी आ रही है जलने की। अब दोनों अमरूद को हम बाहर निकाल लेते हैं। अब चाकू की सहायता से अमरूद को काट लेंगे, बिल्कुल छोटे छोटे इसके पीस कर लेते हैं। वाह, बहुत अच्छी खुशबू इसके अंदर आ रही है। अब इनके छोटे छोटे पीस कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसके 8 पीस कर लिए अमरूद के और आपको एक अमरूद सुबह, एक अमरूद शाम को ही खाना। अब इसके अंदर सेंधा नमक या काला नमक आप इसके ऊपर लगा करके सेवन कर सकते हैं। सेवन करने की विधि: सुबह खाली पेट करना है, 1 घंटे तक खाने के बाद आपको कुछ भी नहीं लेना है। इसी तरह शाम को खाना खाने से 1 घंटे आपको पहले अमरूद का, एक अमरूद का सेवन कर सकते हैं। इसका सेवन छोटे बच्चे से लेकर बुजुर्ग इंसान तक भी कर सकता है। कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जिसको भी नज़ला रहता हो, खांसी जुकाम, गले में कई बार जैसे हमारे रेशा निकलता हो, टपकता हो, तो आप इसका सेवन कीजिए। पुराना जुकाम जिनको रहता हो, पुरानी खांसी जिनको रहती हो, पाचन क्रिया कमज़ोर हो, कब्ज, एसिडिटी बनती हो, तो इसका आप प्रयोग कीजिए। बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसमें हमने खुद देखा है। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि तो और लोगों तक भी पहुंच सके। धन्यवाद।